तो आज बनाते हैं एकदम इफेक्टिव काढ़ा जो कॉमन कोल्ड, कफ या जुकाम बहुत ज्यादा रहता है, नाक बहता है, उसके लिए, इवन डाइजेशन के लिए, ये सब के लिए ये जो औषधि है इसको पीपरी मूल कहते हैं। लॉन्ग पेपर या पीपली, इसके बहुत सारे नाम है, पर बेसिकली ये हर एक जगह अवेलेबल है। ये इतना चमत्कारिक प्लांट है। इसका ये जो काढ़ा मैंने बनाया है, ये सिंपल तरीके से काढ़ा आप अगर 5-6 दिन भी पीते हैं तो आपका सर्दी का प्रॉब्लम, जुकाम का प्रॉब्लम, कॉमन कॉल्ड या बहुत कफ रहता है, उसमें ये बहुत ज्यादा इफेक्टिव है। कोई भी दवाई के बिना आप ठीक हो सकते हैं, इतना ये इसका इफेक्टिविटी है। आपको अगर मोटापा कम करना है तो भी इसका आप रेगुलर अलग तरीके से उसका प्रयोग करना है, पर ये लिंडी पीपर बहुत इफेक्टिव है। तो चलिए ये लिंडी पीपर का काढ़ा बनाते हैं, लॉन्ग पेपर जिसको कहते हैं। इसके लिए मैंने ये दूध लिया है। जितना क्वांटिटी दूध लेंगे उतना ही क्वांटिटी हम पानी लेंगे। तो ये दूध और पानी मिक्स कर लेते हैं और इसके लिए हल्दी और शक्कर और ये लॉन्ग पेपर जिसको कहते हैं लिंडी पीपर, पीपर इसका अलग अलग नाम से बुलाते हैं, पर बेसिकली ये आप देख सकते हैं ऐसी होती है। ये देखिए। तो इसको बनाना शुरू करते हैं। इसका काढ़ा बहुत ही आसान है। ये मैंने आधा दूध आधा पानी, अब इसको हम गैस पे उबालने के लिए रख देते हैं। और इसमें अभी मैं 1 ग्लास काढ़ा बना रही हूँ, तो इसके लिए मैंने ये देखिए 8 ऐसे लॉन्ग पेपर लिए हैं, लिंडी पीपर 8 लिए हैं। ये मैंने डाल दिया। अब इसको एकदम बॉईल होने देते हैं और इसका क्वांटिटी आधा हो जाए, जैसे ये हमने 1 कप दूध लिया, 1 कप पानी लिया, अब ये उबल के 1 ही कप बचे तब तक हमें इसको बॉईल करते रहना है। अब इसमें उबाल आ चुका है, तो मैं गैस को एकदम कम आंच पर अब इसको उबलने देते हैं अच्छे से। अब इसमें मैं हल्दी भी ऐड कर देती हूँ ताकि हल्दी भी अच्छे से उबल जाए। और लास्ट में हम ये शक्कर ऐड करेंगे, पर हल्दी के साथ अब इसको बॉईल होने देते हैं जब तक ये हमारा काढ़ा आधा नहीं हो जाए तब तक। ये जो पीपली है ये भूख बढ़ाने के लिए, पाचन शक्ति के लिए, पेट के दर्द के लिए, फिर अपच, गैस, फिर अस्थमा, ब्रोंकाइटिस, खांसी, फेफड़ों की समस्या, इवन सिर दर्द के लिए भी ये बहुत इफ़ेक्टिव मानी जाती है। फिर दांत का दर्द है, बुखार है, नींद नहीं आती है, अगर कम नींद आती है तो भी इसका प्रयोग बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है, बहुत ज़्यादा उपयोगी रहता है। ये पीपली की तासीर बेसिकली बहुत गर्म है, बेहद गर्म होती है ये, तो इसको कम मात्रा में ही हमें यूज़ करना है। इसको ज़्यादा मात्रा में या इसको हम रेगुलरली इसका प्रयोग नहीं कर सकते हैं। जब ऐसा कोई भी दिक्कत आपको लगे तब आप इसका ऐसे काढ़ा बनाकर पी सकते हैं, तब ये बेहद ही लाभकारी होता है। अब ये देखिए पीपरी मूल की साइज एकदम डबल हो चुकी है। इसको हम थोड़ा सा हल्का सा गरम ही पिएंगे। अब इसमें मैं, और आधा हो चुका है, आधे से भी कम, इसमें मैं ये एक, अगर आप ऐसे ही पी सकते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपको बिल्कुल शक्कर डालने की भी ज़रूरत नहीं है, पर इसका टेस्ट एकदम पंजेंट आता है। तो अगर बच्चों के लिए हम बना रहे हैं तो आप थोड़ा सा हल्का सा ये डालिए, गुड़ डालिए, तो एटलीस्ट स्वाद लगता है और आराम से बच्चे पी लेते हैं। शक्कर मेल्ट हो जाए उसके बाद हम छान लेते हैं। अब इसको छान लेते हैं।
ये देखिए एग्जिट हमारा आधा हो चुका है। और ये मैं दिखाती हूँ आपको लिंडी पीपर का साइज। इसको उबालने के बाद हम फेंक देंगे, इसको रीयूज नहीं करेंगे। ये रेडी है हमारा एकदम इफेक्टिव सर्दी जुकाम खांसी ब्रोंकाइटिस सांस की प्रॉब्लम के लिए इफेक्टिव काढ़ा। आप ऐसे बनाकर इसको पीजिए। ये देखिए, ये मैं हमेशा इसको बोतल में भर के ही रखती हूँ। ये ऐसी औषधि है, आपको हमेशा इसको घर पे रखना चाहिए ताकि कभी भी ऐसा कोई भी खांसी जुकाम का दिक्कत लगे 4-5 दिन पी लीजिए, दिन में 2 बार, तुरंत ही आपको ठीक भी हो जाएगा और कोई दवाई की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और आप ज़रूर मेरी चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट ज़रूर करिए।